साउंड, तो पहला पॉइंट हम इसमें पढ़ेंगे फोर्थ थर्ड साउंड। तो इसमें हम पहला पॉइंट पढ़ेंगे कि कार्डियक साइकिल के साथ इसका क्या रिलेशन है। तो कार्डियक साइकिल के साथ इसका क्या रिलेशन है, कार्डियक साइकिल का जो लास्ट फेज होता है इसको लास्ट रैपिड फिलिंग फेज कहते हैं और एट्रियल सिस्टोल कहते हैं, उसमें ये मिलती है। लास्ट रैपिड फिलिंग फेज और एट्रियल सिस्टोल में ये मिलती है। क्यों उत्पन्न होती है, एट्रियम के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से, एट्रियम के सिस्टोल की वजह से ये उत्पन्न होती है। कहाँ पे सुन सकते हो, सुन ही नहीं सकते, दैट इज इनऑडिबल, दैट इज इनऑडिबल, इनऑडिबल। उसके बाद आया ये कब उत्पन्न होती है, तो 2 से 4, 2 से 4, 0.02 to 0.04 सेकेंड, 0.02 to 0.04 सेकेंड। तो क्यों उत्पन्न हुई, एट्रियम की कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। कब उत्पन्न हुई, 2.02 to 0.04 सेकेंड। कहाँ सुन सकते हो, आप इसको सुन ही नहीं सकते, ठीक है। उसके बाद आया 2 रिलेशन। तो पहला रिलेशन जो था वो हम पढ़ चुके हैं, कार्डियक साइकिल के साथ रिलेशन। तो कार्डियक साइकिल के साथ जो लास्ट रैपिड फिलिंग फेज है जिसको एट्रियल सिस्टोल कहते हैं, उसमें ये सुनाई देती है। दूसरा रिलेशन आया ईसीजी के साथ। तो पहला वाला हम पढ़ चुके हैं, फर्स्ट हर्ट साउंड आर वेव के साथ था, सेकंड हर्ट साउंड टी वेव पे 0.09 सेकंड बाद में था, थर्ड हर्ट साउंड हम पढ़ चुके हैं टी और ई वेव के बीच में था, चौथी हर्ट साउंड पी और यू वेव के बीच में, पी और यू वेव के बीच में। तो हमने पढ़ा क्यों उत्पन्न हुई, एट्रियम की कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। कहाँ सुन सकते हैं जी, सुन ही नहीं सकते इसको, ठीक है। ड्यूरेशन कितना है, 2 से 4, 0.02 to 0.04। ईसीजी के साथ क्या रिलेशन है, पी वेव और यू वेव। कार्डियक साइकिल के साथ क्या रिलेशन है, जो एट्रियम कॉन्ट्रैक्शन है, एट्रियम सिस्टोल है या फिर लास्ट रैपिड फिलिंग फेज है, उसमें सुनाई देता है। उसके बाद अप्लाइड फिजियोलॉजी। तो क्या किसी व्यक्ति में नॉर्मली इसको सुन सकते हैं, नहीं, इसको नॉर्मली बिल्कुल भी नहीं सुन सकते, दिस इज इनऑडिबल साउंड। लेकिन कुछ कंडीशंस रहती हैं, जब एट्रियम की जो वॉल है, एट्रियम की जो दीवार है वो बहुत ज्यादा रिजिड हो जाएगी, वो बहुत ज्यादा रिजिड एकदम कठोर हो जाएगी, तो उस अवस्था में जो है जब हम इसको सुन सकते हैं। बट क्या वो नॉर्मली देखने को मिलेगा, नहीं, दैट इज एब्नॉर्मल कंडीशन, पैथोलॉजिकल कंडीशन, बीमारी है, ठीक है। तो फोर्थ हर्ट साउंड, तो फोर्थ हर्ट साउंड क्यों उत्पन्न हो रही है, एट्रियम के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। सिंपल, हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं कि फोर्थ हर्ट साउंड को हम सुन ही नहीं सकते, ठीक है। इसका ड्यूरेशन याद रखना है, 2 से 4 मतलब 0.02 to 0.04 सेकेंड। तीसरा पॉइंट, ईसीजी से क्या रिलेशन है, पी वेव और यू वेव के बीच में। कार्डियक साइकिल के साथ क्या रिलेशन है, लास्ट रैपिड फिलिंग फेज या फिर यू कैन से एट्रियल सिस्टोल। कब मिलती है, अप्लाइड फिजियोलॉजी क्या है, नॉर्मली नहीं मिलती, फिजियोलॉजिकली नहीं मिलती, सिर्फ जब एट्रियम की दीवारें बहुत ज्यादा रिजिड हो जाएंगी, एट्रियम की दीवारें बहुत ज्यादा कठोर हो जाएंगी, तब ऐसा देखने को मिलेगा। एंड वो बीमारी की अवस्था है, पैथोलॉजिकल नॉट की फिजियोलॉजिकल। हर्ट साउंड एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में 10 नंबर में आता है, ठीक है। तो इजी, अगर सपोज 10 नंबर में आया और आपके पास टाइम नहीं है, अगर 20 नंबर में आया तो अलग अलग खोल के लिख सकते हो, फर्स्ट हर्ट साउंड, सेकंड हर्ट साउंड, थर्ड हर्ट साउंड एंड फोर्थ हर्ट साउंड। इन केस कि आप सिर्फ 10 नंबर में आया और आपके पास टाइम नहीं है, तो टेबल बना सकते हो, बुक में जो टेबल दी है वो टेबल बना के लिखो, पॉइंट बना के, नंबर पूरे मिलेंगे, ठीक है। दूसरा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का टाइम चल रहा है, तो जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं, जैसे कोई पूछेगा कि थर्ड हर्ट साउंड का रिलेशन क्या है ईसीजी वेव के साथ, तो टी और पी वेव के बीच में आता है ना। कोई पूछ लेगा कि सेकंड हर्ट साउंड का ड्यूरेशन क्या है, 0.10 सेकंड, आपको पता होना चाहिए। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत सारे बनते हैं हर्ट साउंड में से, एंड दिस इज इंपॉर्टेंट टॉपिक, प्रैक्टिकल भी और थ्योरेटिकल, ठीक है।